नमस्ते दोस्तों, आशा करता हूँ आप लोग अच्छे से होंगे। देख सकते हैं कि बारिश बहुत हुआ है। बारिश के साथ साथ काम धंधा तो नहीं है, मगर बारिश में गाड़ी आया है, तमिलनाडु का गाड़ी है। इसमें देखिए टायर, आगे का टायर पंचर हो गया है। जो भैया जा रहे हैं लगाने के लिए जैकी, अब हमको बनाना पड़ेगा ये टायर। देख सकते हैं बारिश कितना तबाह किया हुआ है पूरा। ये हमारा दुकान। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। आगे वीडियो आप तक पहुंचते रहेगा ऐसा ही।